मौसम सरमा का मौसम ज़ोर पकड़ चुका है। जो लोग खांसी नज़ला ज़ुकाम से परेशान हैं उनके लिए बड़ा ही ज़बरदस्त फार्मूला है ये। आप एक चम्मच शहद ले लें, उसमें तकरीबन चुटकी भर अदरक जो है उसका थोड़ा सा रस निकाल कर डाल लें, या ज़्यादा अदरक लेकर तकरीबन 2 से 3 कतरा जो है वो रस निकाल लें और दारचीनी पीस कर हल्की सी डाल लें। इसको सुबह शाम खाने से आपका खांसी नज़ला ज़ुकाम केरा वगैरह जो गिरता है वो ठीक हो जाएगा।